असलमकम डियर व्यूज मेरा नाम है प्रोफेसर मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाज बज़मी वेलकम uh, uh, आज जी जैसा कि आपको पता है कि 19 जून के बाद जो है वो सोशल मीडिया पर एक जो है वो कोहराम बरपा है कि जी इंटरव्यू की तैयारी कैसे की जाए इंटरव्यू की तैयारी में किन किन चीज़ों को जो है वो मद्दनज़र रखा जाए और आज जो है मैं एक आपको दुरुस्त जो है वो कह लेंगे डायरेक्शन जो है वो बताने जा रहा हूँ दुरुस्त समत का जो है वो आपके लिए निशानदही करने जा रहा हूँ कि हमने इंटरव्यू के अंदर कैसे जाना है क्योंकि जितनी देर तक एक मंजिल का तयन नहीं होगा उतनी देर तक हम आगे जो है वो कैसे जाएंगे लिहाजा आज हम ये तय करेंगे कि इंटरव्यू के अंदर जो काफ़ी सारी डायरेक्शन हैं यानी कि कई अशनाफ़ हैं हमें जो है वो किस सिनफ में जाना है हमने जो है वो तैयारी कैसे करनी है और किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रख कर करनी है आज हम उसी पे जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं और आज का जो लेक्चर है वो बड़ा जो है वो आपके लिए मुफीद साबित होगा गया इन शाला और आपने जो है वो आखिर तक देखना है मैं अब कोशिश करता हूँ कि ज़रा वीडियो थोड़ी छोटी बने ताकि आप लोग जो है वो पूरी वीडियो देखें और उससे जो है वो भरपूर इस्तादा करें तो आइए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ तो इंटरव्यू की तैयारी के, के बुनियादी मराहल और इंग्लिश में मैंने इधर लिखा हुआ है टिप्स फॉर इंटरव्यू यानी कि सबसे पहले तो आपने ये अपने तौर पे सोचना है कि आप किस सिनफ के अंदर जो है वो दिलचस्पी रखते हैं यकीन हमारे यहाँ दो जवाब होते हैं वैसे तो उर्दू अदब की कई असनाफ़ हैं लेकिन बुनियादी तौर पर जो इंटरव्यू के अंदर डिसकस की जाती हैं या जिन पर जो है वो सवाल किए जाते हैं वो या तो शायरी है या फिक्शन है ठीक है यानी कि बहुत कम हुआ है कि जी आप जो है वो सीरत निगारी पे वो बात करना शुरू कर दें या तस्करा निगारी पे बात करना शुरू कर दें बहुत कम है यानी कि आपने ये तय करना होता है एक अच्छा इंटरव्यू करने वाला पूछ लेता है कि जी आपका एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है या कभी कभी वो पूछ लेते हैं कि जिस तरह के आज सर रिजवान भट्टी साहब भी फरमा रहे थे कि आप जो है वो अगर वो पूछ ले कि इंट्रोड्यूस यूर सेल्फ़ तो फिर अपना तारुफ़ करवा दें अंग्रेज़ी में अगर वो पूछ ले कि जी अपना तारुफ़ करवाइए तो आपने तारफ़ के अंदर ही उसे जो है वो थोड़ा सा आखिर में इशारा कर देना है कि मैंने मैं जो है वो मैं फला तहसील से हूँ फ़लाँ शहर से हूँ मैंने एम ए उर्दू किया हुआ है या मैंने एम फिल किया हुआ है और मेरा अगर एम में कोई रिसर्च वर्क था तो उसका बताएं उसका बताने का मकसद ये है कि ताकि वो आखिर में आपके किए हुए सवालों की तरफ ही पलट के आ जाते हैं लिहाजा आज हम उसी बारे में बात करेंगे कि ढीला जवाब नहीं देना कुछ लोगों को मैंने अक्सर देखा वो आके बताते हैं जी हमसे पूछा गया कि आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है तो वो मुस्करा के कह देते हैं सर थोड़ा थोड़ा सभी में इंटरेस्ट है भाई ये थोड़ा थोड़ा कुछ नहीं होता या हाँ होती है या ना होती है ठीक है तो आपने ये पहले से अभी से अभी आपके पास वक्त है अभी से आपने सोचना है कि मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है अगर आपका जवाब है शायरी यानी कि पोइट्री, अगर आप उर्दू शायरी से जो है वो शायरी में शगफ रखते हैं तो फिर यकीनी तौर पे आपको शेर जो है वो सही मानों के अंदर तह तो लफ्ज़ पढ़ना भी आना चाहिए कुछ लोग शायरी कह देते हैं लेकिन जब उनसे पूछ शेर सुना जाता है तो बाज़ात एक शेर भी जो है वो वजन के अंदर कहने की सक़त नहीं होती या कोई एक आधा लफ्ज़ आगे पीछे कर बैठते हैं जिससे ग़लत शेर पढ़ना जो है वो गोया ऐसा है कि आप अपने नाम पर जो है वो रेड इंट्री जो है वो फेरने जा रहे हैं एक गलत शेर पढ़ना और एक गलत तलफ़ जो है वो अदा करना वहाँ पर यह दोनों एक कह लें कि बड़ी गलती यानी कि ब्लंडर तस्वर किए जाते हैं तो आज आपने हम ये तयन करेंगे कि हमने शायरी में जाना है या फिक्शन में जाना है अगर आप वाकई ये समझते हैं कि आप शायरी में आपकी दिलचस्पी है शेर आपको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा याद रह जाते हैं और तहतलफ़ या आप वज़न के अंदर जो है वो शेर पढ़ने की आपके अंदर सकत है जिस तरह कुछ लोग जो है वो शेर तो पढ़ना शुरू कर देते हैं लेकिन शेर को नसर बना देते हैं ठीक है अगर आपका ज़ाती इंटरेस्ट है शायरी में तो ज़रूर जाए उस पर आज हम बात करेंगे कि अगर आप शायरी में जाना चाहते हैं तो फिर क्या करना है फिर आपको दो शायर क्लासिकी से कम अज़ कम दो शायर मीर को ले लें गालिब को ले लें दो शायर अच्छी तरह से आपके तैयार होने चाहिए ठीक है उसके बाद बीसवीं सदी में से दो ले लें वैसे तो एक शायरों की एक बड़ी लंबी खेप है लेकिन इंटरव्यू के अंदर आम तौर पर जो है वो यही देखा जाता है कि जो ज़्यादातर आप कह देते हैं जी ये मेरा एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट है और उसमें एरिया ऑफ इंटरेस्ट के अंदर भी अगर आपको नहीं ना पता तो वो आपके हक में एक इंतहाई जो है वो कह लें कि सवालिया निशान लग जाता है कि इस बंदे ने खुद कहा है कि जी मुझे शायरी में जो है वो दिलचस्पी है और वो कहते हैं जी कि कोई गालिब का एक मिसरा वो पढ़ देते हैं और कहते हैं जी मुकम्मल करें तो अगर आपको वो शेर मुकम्मल नहीं करना आता तो यकीन आपके हक में एक नेगेटिव पॉइंट काउंट हो जाता है कि इसने खुद कहा और इतना नहीं पता है और कुछ लोग कहते हैं जी अगर शायरी तैयार तैयार करनी है है तो एक शायर कर भाई ठीक अच्छी तरह से एक शायर जरूर तैयार करें लेकिन अगर उस एक से बाहर भी वो जाए तो चूंकि आपने शायरी अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट बताया है अपनी दिलचस्पी जो है वो बताई है शायरी की तरफ तो फिर सिर्फ एक शायर क्यों वो सवाल ये कर लेते हैं कि जी आपने खुद कहा मुझे शायरी पसंद है तो फिर सिर्फ फैज़ ही क्यों फ़ैज़ के अलावा फ़लाँ क्यों नहीं फ़लाँ वो पूछते हैं जी आ, कुछ लोग पहले कहते देते जी मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो है वो शायरी है और मैंने फैज़ को बतौर खास पढ़ा हुआ है तो वो कहते हैं जी फैज़ के अलावा भी तो शायर हैं आपने इकबाल को क्यों नहीं पढ़ा जी आपने हजरत मोहानी को क्यों नहीं पढ़ा हुआ है नासिर काजमी भी अच्छा शायर है क्या ख्याल है आपका उनके बारे में क्या उनका शेर आता है तो अगर आप जो है वो शायरी में जाते हैं तो कभी भी अपनी महदूद राह जो है वो ना चुने अभी आपके पास वक्त है अपने मुताले में जो है वो वसत लाए ताकि आपसे अगर आप वो जो एक वो क्या कहते हैं कुएं का मेंढक ना बने कि एक चीज़ आपने बताई है उसी चीज़ पे सिर्फ कहें उसके बाहर अगर आए तो आपकी सॉरी हो जाए तो ये इंतहा नेगेटिव पॉइंट होता है अगर आप शायरी में जाना चाहते हैं वेलकम जाएं ज़रूर जाएं लेकिन कम से कम हम जो शायरी में जाना चाहते हैं उनके लिए और जो लोग कहते हैं जी मैं फिक्शन के अंदर जो है वो अपना आ, चाहता हूँ कि मैं अपना आ, मेरा इंटरेस्ट भी है और मैं फिक्शन तैयार करूँ उसके भी मैं आपको बताऊँगा कि फ़िक्शन को कैसे तैयार करना है आगे जी शायरी दो क्लास सीखी है के जो अहम शायर हैं उनको आपने अच्छी तरह से मतलब पढ़ना है एक तो तना थारोली जो नहीं कि उसकी ज़िंदगी का एक एक नुकता या उसका एक एक जो है वो शेर का एक एक शेर तो किसी को भी याद नहीं होता हाँ उसकी शायरी के अंदर क्या चीज़ है या उसकी शायरी का ख़ासा क्या है उन्होंने जो है वो किस चीज़ से ज़्यादा मुतासर थे किस मजमून पर ज़्यादा उन्होंने जो है वो ख़ामा फ़रसाई की हुई है तो इन चीज़ों को आपको पता होना चाहिए दो शायर बतौर ख़ास क्लासिकी एह से आपने चुन लेने वो आपकी मर्ज़ी है मैंने इशारा आपको कर दिया है मीर को चुन लें एक मीर चुन लें एक गालिब चुन लें ठीक है उसके बाद मुमकिन है अगर आप मीर को निकालना चाहते हैं तो एक आप जी कर लें गालिब को गालिब के अलावा एक मोमिन को भी कर सकते हैं इसके अलावा दो अहम बीसवीं सदी के शायर और आपको पता है बीसवीं सदी के अंदर तो बड़े बड़े शायर भी गुजरे हैं लेकिन आ, मेरा आपको ये एक मशवरा होगा कि बीसवीं सदी के अंदर कोशिश करें कि फ़ैज़ और इकबाल को चूज़ कर लें क्योंकि फैज़ और इकबाल पे ख़ास पर फैज़ पर आप बड़ी अच्छे तरीके से बात करने की पोजीशन में हो सकते हैं अगर आपने वो तरक्की पसंद तहरीक और इसका पस मंज़र और सारा फैज़ को पढ़ा हुआ है ना तो बंदा अच्छे तरीके से जो है वो उसे बयान कर लेकिन फिर फैज़ के शेर भी आने चाहिए हाँ जी ये नहीं है कि फिर आपको फैज़ का कोई कलाम ही ना आए वो कहेंगे कि जी फैज़ की शायरी का वो टर्निंग पॉइंट कहाँ है जब उसने रोमानवीत से जो है वो इनकलाब की तरफ आया या अपना वो जो एक उसका सुश सोशलिस्ट माइंड था उसकी तरफ आया और वो टर्निंग पॉइंट कौन सी उसकी वो नजम है जी कौन सा उसका कलाम है तो वो आपको पता होना चाहिए कि वो उनका कलाम था मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब मैं तो समझा था कि तू है तो दरकशा है हयात तेरा गम है तो गम दहर का झगड़ा क्या है तेरी सूरत से है आलम में बहारों को सबात तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है लौट आती है उधर को नज़र अब भी क्या कीजिए लौट आती है उधर को भी नजर क्या कीजिए अब भी दिलकश है तेरा हुसन मगर क्या कीजिए गम और भी हैं जमाने में मोहब्बत के सिवा राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा तो ये वो शेर है जहाँ से फैज़ टर्न लेके जो है वो कह लें कि वो एक आ, इनकलाब और रोमानवियत और इनकलाब जो उनकी शायरी का एक हसीन इम्तज़ाज है उसकी तरफ उन्होंने कदम बढ़ाया था तो इन चीज़ों का फिर डीपली पढ़ना पड़ेगा अच्छा जी बीसवीं सदी के दो कम अज कम अहम शायर और कोशिश करें कि एक अहदे जदीद के शायर का अभी कुछ ना कुछ कलाम आपको आना जो है वह बहुत ज़रूरी है उसके बाद अगर आप शायरी में गए तो बतौर खास यानी कि एक शायर जिसे आप लोग फेवरेट कहते हैं पसंदीदा कहते हैं कि जी मेरा जो है वो फेवरेट शायर फलां है है मसलन आप कह देते हैं जी मेरा फेवरेट शायर जो है वो फैज है या आप कहते हैं जी मेरा फेवरेट शायर इकबाल है ठीक है जी अगर आपने फैज का नाम लिया या इकबाल का नाम लिया तो फिर कोशिश करें कि इकबाल का कोई ऐसा मजमू कलाम नहीं होना चाहिए जिसके बारे में आपको इल्म ना हो सारे मजमू कलाम पढ़े हों कोशिश करें कि को वो इकबाल की जिंदगी पर एक अहम किताब लिखी गई है इकबाल दरून खाना उसका भी जो है वो मुताल करना आपके लिए अजहद ज़रूरी है ठीक है और इनके एक बेटे ने भी किताब लिखी थी जिंदा रूद के नाम से ज़िंदा रूद कहते हैं नदी को ठीक है तो इन इस तरह की किताबों का भी मुताल जो है वो आपके लिए अजहद ज़रूरी है अगर आप फैज़ को तैयार करना चाहते हैं तो फिर फैज़ को बतौर ख़ास शायरी में एक बंदा जो है वो अच्छी तरह से आपने तैयार करना है कि जी ये मेरा फेवरेट है और इसके अलावा वो पूछते हैं जी आप कहते हैं जी फैज़ मुझे पसंद है तो फैज़ जी क्यों पसंद है या अगर इकबाल पसंद है तो इकबाल क्यों पसंद है फलां क्यों नहीं तो उस क्यों का जवाब भी आपको आना चाहिए कि मुझे जो है वो इकबाल या फैज़ या नासिर काज़मी क्यों पसंद है इस क्यों का जवाब भी आना चाहिए और ये क्यों का जवाब जब आप उनकी शायरी पढ़ेंगे जैसे कि नासिर काजमी की शायरी जी के अंदर जो है वो नास्टालजिया यानी कि एक माजी परस्ती और वो रोना धोना और वो अपने माजी को कभी भी फरामोश कर सके तो ये उनकी शायरी का नुमायानासर है तो उनकी शायरी के नुमाया कोई कह दें कि जी मैं इस वजह से जो है वह मुतासर मुझे उनकी शायरी अच्छी लगती है तो ये क्यों का जवाब आपको आना चाहिए अच्छा जी उसके बाद जो है ये मैंने लिख दिया है कि अगर आप शायरी बताना चाहते हैं कि जी मेरे एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो है वो शायरी है तो फिर मीर को आना आपको पता होना चाहिए गालिब के बारे में पता होना चाहिए फैज इकबाल हाली और कोशिश करें कि नासिर काजमी भी ऐड कर लेते हैं ठीक है और मोहानी को भी थोड़ा बहुत पढ़ लें क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ जो लोग ये मशवरा देते हैं ना जी कि सिर्फ़ एक शायरी में सिर्फ़ एक शायर को पढ़ें तो मैं ये कहता हूँ कि कभी वो अगर एक से हट जाएँ कई ऐसे वाक्यात हैं दोस्त बताते हैं कि जी मैंने उन्हें ये कहा कि मेरा सिर्फ़ और सिर्फ मैंने दूसरे तैयार किया उन्होंने कहा बाकी ये भी तो शायर है आपने इसे क्यों नहीं पढ़ा जी तो यहाँ पे ही वो बस क्या कहते हैं कि टाए टाए फिश हो जाती है और वो कहते हैं जी ठीक है यू कैन गो नाउ अच्छा जी उसके बाद अगर तो आपका जवाब था शायरी तो यहाँ तक मैंने बता दिया कि आपने शायरी को कैसे तैयार करना है अब बच्चे बात कहते हैं कि सर यहाँ पे तैयारी करवाएं तो भाई ये तैयारी ही तो है अब मैं कोशिश करूँगा कि हमारी इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर ही ये जो इंटरव्यू प्लस रिटर्न टेस्ट की तैयारी का आ, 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 आज से हमने ये एक सिलसिला शुरू किया है मैं कोशिश करूँगा इन चीज़ों को मैक्सिमम जो है वो कवर कर सकूँ लेकिन नीचे आकर आप देखेंगे जब नावल के अंदर जाएंगे तो वो फिर जो है वो इतना ज़्यादा शायद मुमकिन ना हो सके मैं वैसे अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि मैक्सिमम चीज़ों को यहाँ इस प्लेटफार्म से आप तक जो है वो पहुँचाया जा सके और ना चीज़ के पास जितना भी इल्म है वो आप तक ट्रांसफ़र हो और ऐसे उन तक भी इल्म की जो रोशनी है वह पहुंचे क्लियर कर दिया लेकिन अगर आपका जवाब फिक्शन है आप कहते हैं जी मुझे जो है वो अफसानवी नसर आ, जो है वो पसंद है जी तो आपने बताना है कि जी फिक्शन के अंदर फिर नावल है या अफसाना है मेन ये बड़ी दो चीजें हैं कम ही होता है वो ड्रामो की तरफ चला जाए या इस तरह की चीज़ों की तरफ़ चला जाए तो फिर आपने बताना है अब यहाँ भी मैं एक मशवरा देता हूँ हाँ जिसका नावल के अंदर इंटरेस्ट है फिर वो नावल का नाम ले और फिर उसने नावल पढ़े भी होने चाहिए ये नहीं कि उसने कहा कि जी मुझे नावल में इंटरेस्ट है और पढ़ा कौन था वह उमराव जान अदा जो हमारे कोर्स में शामिल है ठीक है इसके अलावा कौन था पढ़ा है जी मैंने जी आ, वो डेप्टी नज़ीर अहमद का फ़लाँ फलाँ दो तीन जो पढ़े हुए हैं जो कोर्स में शामिल हैं तो वो कहते हैं यार ये तो कोर्स है इसके अलावा क्या पढ़ा हुआ है मतलब है ये सवाल ख़ुद मुझसे हुआ था आ, दो हज़ार जो है कह लें कि बारह के, के इंटरव्यू में जब मैं अपीयर हुआ तो मैंने वो कोर्स के नावल पहले कोर्स के नावलों के नाम बताए अच्छा जी आपका इंटरेस्ट किस में है मैंने कहा जी मेरा नावल में है ये दो हज़ार बारह वाला इंटरव्यू था जो मेरा से रह गया था उसके बाद इन शाला बाद में मैं अपना जो इंटरव्यू है वो भी सारा शेयर करूँगा कि मुझसे इंटरव्यू के अंदर कौन कौन से सवाल हुए और मुझे एक ऐसा मरहला भी आया जब ये जो फ़ाइनल सिलेक्शन वाला था कि एक दफ़ा उन्होंने ज़रा इस तरह टीज़ किया कि को दबा दिया जाए पे ये थोड़ा सा कन्फ्यूज इसे करें लेकिन अलहमद फ़लम से मैं कन्फ्यूज नहीं हुआ अल्लाह ने मदद की और मैंने उनको डाइवर्ड करके अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट में ले आया तो यही आपकी फन और खूबी होगी कि बजाय जो है वो उनके रोब तले दब जाए या आ जो है वो कह लें हिचकचाहट के अंदर आप अपना कॉन्फिडेंस खुद एतमादी को लूज कर जाए उस सूरत के अंदर वो फिर एक बड़ा नेगेटिव पॉइंट आ जाता है अच्छा जी अगर आपने मसलन नावल के अंदर है तो फिर नावल पढ़े भी होने चाहिए कम अज कम उम्र पढ़ा होना चाहिए आग का दरिया पढ़ा होना चाहिए उर्दू के नुमाइंदा नावलों की मैं बात कर रहा हूँ ठीक है कोशिश करें आंगन को पढ़ लें इसके अलावा जो है वो अगर आग का दरिया नहीं पढ़ना तो राजा गिद पढ़ा होना चाहिए ठीक है और उसके बाद ये मैं बता रहा हूँ यानी कि कह लें कि राज उम्र जान अदा ये कमोबेश बेश हमारी क्लासिकी अदब के अंदर चला जाता है राजा गिद जो है ये कोई सत्तर और अस्सी की दहाई के अंदर लिखा गया आग का दरिया यन हैदर का और उर्दू अदब का कह लें कि शाहकार किस्म का नाव है लेकिन इसके पढ़ने के लिए जो है वो वक्त चाहिए खसो खाशाक ज़माने ये मुस्तसर हुसैन तारड़ का मैंने एक नावल लिखा है जो इक्कीसवीं में यानी कि ये देखें कि अगर वो आपसे पूछता है कि आपने कौन कौन सा नावल पढ़ा हुआ है तो कम से कम कुछ चार पांच ऐसे नावलों के उसे फहरिस्त बता दें कि जिससे पता चले कि बंदे ने क्लासिकी अदब का भी नावल पढ़ा हुआ है और कह लें कि दरमियान वाला जो एक अबूरी दौर आप कह सकते हैं वहाँ का नावल जो नुमाइंदा नावल हैं ये आग का दरिया ख़ास तौर पर यह पढ़ा हुआ है उसके बाद कोई सत्तर की दहाई में इसने कोई पढ़ा हुआ है वो राजा गिद मैंने लिखा हुआ है और इक्कीसवीं सदी के अंदर आपने जी क्या किया हुआ क्योंकि लेटेस्ट आज भी नावल लिखे जा रहे हैं और आज इक्कीसवीं सदी का अगर मैं कहूँ तो इसमें कुछ जो है वो कह लें कि गलत ना होगा कि मुस्तसर हुसैन तारड़ जो है वो इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा नावल निगार है गो के शमसुररहमान फ़ारूक ही भी बड़ा नावल निगार है कोई इसमें शक नहीं कई चांद थे सर आसमां बड़ा अच्छा नावल उसने लिखा लेकिन तवातर के साथ जिन्होंने लिखे वो तारड़ है मुस्तसर हुसैन तारड़ तो ये जी चार पाँच नावल भी आपको पढ़ने चाहिए मैं कोशिश करूँगा कि इन पर जो है वो एक एक लेक्चर दे के इनको कंसाइज करके यानी कि मेन स्टोरी क्योंकि नावल के अंदर होता क्या है मेन स्टोरी होती है किरदार होते हैं और उसके अंदर जो है वो नावल निगार ने क्या नुक़ नज़र पेश किया है मैं कोशिश करूँगा कि इन चीज़ों को कम अज़ कम अगर आप नावल में आना चाहते हैं तो इन चीज़ों को ज़रा वजाहत कर दूँ ये फहरिस्त इंतहाई वैसे कम है इनके अंदर जो है वो मज़ीद नावल भी ऐड होने चाहिए जैसे उदास नस्लें हैं अब्दुल्ल हुसैन का उसे भी इस लिस्ट में आना चाहिए लेकिन ये मैंने उन लोगों बनाई है कि जिन पास वक्त कम है और वो चाहते हैं कि आ, कम खर्च बाला नशीन यानी कि थोड़े वक्त के अंदर अच्छी तैयारी हो जाए ये उन लोगों के लिए है और ये कह लें कि ये एक तरह से आपका इंतहाई अच्छे लेवल तक गुजारा कर देगा उसके बाद ये आ जाता है कि आपका पसंदीदा नावल निगार कौन है आपने बताया जी कि मेरा फेवरेट जो है वो नावल नावल की सिर्फ मुझे पसंद है अच्छा जी कौन कौन से नावल पढ़े हुए यानी कि वो आपसे सवालों के सवाल से ही करते जाते हैं आपके सवाल से ही एक नया जो है वो आप जो जवाब देते हैं आपके जवाब से ही एक सवाल कर देते हैं आप बताते हैं जी मैंने उमराव जान अदा पढ़ा है राजा गिद पढ़ा है आका दरिया ये वो जैसे आप उमराव जान अदा का नाम लेते हैं वो कहते हैं जी कि क्या इसके अंदर किस मतलब है कि क्या बात की गई है तो कभी उन्होंने यही कहा कि हमें जिसकी स्टोरी सुनाए स्टोरी स्टोरी नहीं सुनते उसके अंदर वो कहते हैं इसके अंदर क्या बात की गई है यानी कि ये एक मिटती हुई लखनवी तहजीब की जो है वो अक्कासी है और इसके अंदर एक लखनऊ की वो जो तहजीब है वो जिंदा और हमें जीती जागती हुई नज़र आती है इस नावल के अंदर अच्छा जी इसके अलावा वो पूछता है आपका पसंदीदा नावल निगार कौन है तो एक नावल निगार को बतौर ख़ास आपने अच्छी तरह से तैयार भी करना है कि उसके जितने नावल हैं कोई नावल आपने उसका फिर छोड़ना नहीं है अगर आप मसलन कह देते हैं जी मेरा मुसल हुसैन तारड़ जो है वो फेवरेट नावल नगार है तो वो पूछेगा जी इनका एक नाव है कलाए जंगल तो ये कला जंगी जो है ये किस पस मंज़र में लिखा गया हालांकि उन्होंने कभी स्टोरी नहीं पूछनी तो आपको पता होना चाहिए वो कहेंगे कि जी एक इनका नावल है जो रूस की जो सोशलिज़म है कह लें कि इश्तरात है उसका मौजूद इश्तरात है कि कैसे ये इस इश्तराकी टोले ने लोगों को ख़्वाब दिखाए यहाँ से नौजवान बच्चे कैसे जो है वो वजीफे पर जो है वो रूस गए लेकिन जहाँ पर वहाँ जाकर जब हालात बिगड़े तो उन पर क्या बीती तो इस तनाजुर में उनका एक नावल लिखा गया ए गज़ाल शब एक इनका नावल लिखा गया खसो खाशाक ज़माने नाइन एलेवन के वाक़े को भी टच किया हुआ है तारण का अगर आप एक नावल नगार को तैयार करना चाहते हैं तो फिर उसकी कोई चीज़ छोड़नी नहीं है कोई नावल और वो अक्सर पूछ लेते हैं जी कोर्स के अलावा किस किस जो है वो नावल नगार को पढ़ा हुआ है जैसे कि कोर्स में डेप्टी नज़ीर अहमद है पंडित रतना सरशार है या अब्दुल हलीब शरर है या जो जो भी मतलब है उमराव जान अदा है या जितने भी कोर्स के वो कहते हैं यार ये तो कोर्स का है कोर्स से हटकर आपने क्या पढ़ा हुआ है तो इस सवाल का जवाब आपके पास होना चाहिए कि आपने कोर्स से हट कर किसे पढ़ा हुआ है यकीन ना मेरी बात समझ गए होंगे उसके बाद जो है वो एक नावल नगार बतौर ख़ास तैयार करें ये मैंने आपको पहले बता दिया है कि इस नाल नगार को तैयार करते हुए उसका कोई नावल ऐसा नहीं होना चाहिए अगर आप में ऐसे स्टूडेंट्स जो ये कहें कि हम जी एक नावल नगार को बतौर ख़ास तैयार करना चाहते हैं तो उनको मेरा एक थीसिस भी है उसका एक कहने के जो आखिरी होता है ना माहल या कंक्लूड जिसे कहते हैं आप अंग्रेज़ी में तो उसका कंक्लूड के कुछ सात आठ पेजिज़ें मैं आपको सेंड कर दूँगा उसमें इसके हर नावल पर मैंने बात की हुई है कि पहले नावल में क्या इसने किया दूसरे के अंदर क्या है तीसरे में क्या है चौथे में क्या है पांचवें में या जितने भी नावल हैं वो आपको मैं कोशिश करूँगा व्हाट्सएप वो बना के उसकी पी फाइल वो आपके ग्रुप के अंदर मैं शेयर कर दूँगा आ, तो इसके बाद दरमियान में एक चीज़ में अफसाना छोड़ गया था नावल की तरफ़ आ गया ये है जी रह गया अफसाना अब कुछ लोग कहते हैं जी नावल तो सात आठ सौ सफ़े का अक्सर अवत जैसे खसो खाशाक ज़माने सात आठ सौ सफ़े का जो है वो बड़ी जखामत वाला नावल है तो इस नावल को पहले पढ़ना है पढ़ने के बाद कोई राय देनी है फिर करेक्टर देखने हैं इसके अंदर क्या बात है तो आज कल का दौर जो है वो फास्ट है हर बंदा चाहता है कि मुझे कोई ऐसा तरीक़ा मिले जिसके तहत जो है वह मैं कम वक्त के अंदर मेरे पास ज़्यादा मालूम तो उसका हाल यही होता है कि जो यूनिवर्सिटीज के अंदर थीसी हुए हैं उनको आप पढ़ लें ठीक है अगर आप शॉर्ट के अंदर उसे देखना चाहते हैं नहीं तो दूसरा यह है कि वो नावल खरीदें और पढ़ें लेकिन उसके लिए इतना टाइम चाहिए लोग कहते हैं जी नावल बड़ी सिनफ है हमने छोटी सिनफ के अंदर काम करना है हम चाहते हैं कि थोड़े वक्त के अंदर उसे पढ़ें समझ भी आ जाए तो ऐसे लोगों के लिए मैं फिर तजवीज़ करता हूँ अफसाना अफसाना जो है वो जिंदगी के किसी एक पहलू की तर्जुमानी करता है जबकि नावल जिंदगी के वसी कैनवस पर फैला होता है जखावत में भी बढ़ा है और इसके अलावा जो है वो एक ही वक्त में ज़िंदगी के कई पहलुओं पर तर्जुमानी कर रहा होता है लेकिन अगर आप अफसाने में आते हैं तो कम अज़ कम तीन अफसाना नगारों के बारे में मालूम हों और कोशिश करें उनके अफसाने भी पड़े हुए हों ये रिसेंटली ये जो 10 अक्टूबर 2021 को इंटरव्यू हुआ है मेरे एक दोस्त थे वो गए इंटरव्यू में आ, उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ुलाबाद को तैयार किया हुआ था तो उन्होंने कहा कि जी आपका एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट क्या कहने लगे जी अफसाना उन्होंने कहा किसको पढ़ा हुआ है कहने लगे जी गुलाम अब्बास को उन्हें भी पता था क्योंकि हर बंदे को पता गुलाम अब्बास के अफसाने जो हैं वो अफसानवी मजमू कम है आप सात आठ दिन लगाएँ गुलाम अब्बास अच्छी तरह से तैयार हो जाता है तो उन्होंने कहा अच्छा गुलाम अब्बास को तो आपने इसलिए तैयार कर लिया कि ये इसके अफसाने थोड़े हैं यही वजह थी ना तो यहीं पर वो लाजवाब हो गया कहने लगे चले यार छोड़ो गुलाम अब्बास को छोड़ो मंटो को पढ़ा हुआ अब वो बंदा कंफ्यूज हो गया क्योंकि उसने मंटो को थोड़ा बहुत कोर्स में टच किया हुआ था तो भाई ऐसा नहीं है अगर आप कहते हैं कि अफसाना है तो फिर अफसाने में थोड़ा सा ज़रा वैरायटी लेके आए ना ज़रा ज़्यादा बंदों को तो कम से कम तीन अफसाना निगारों के बारे में मालूम हों उनके आपने अफसाने पढ़े भी हों और कोशिश करें कि उनके अंदर जो एक आ, अ शॉर्ट स्टोरी या एक एक जो पहलू उसने छुपाया हुआ है आ, या जिसके बारे में वो राइटर बात करना चाहता है जैसे वो पूछ सकता है कि जी गुलाम अब्बास का जो अफसाना है आनंदी उसके अंदर जो है वो क्या बात है तो आपको पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या बात की गई है और इसके अलावा पूछ लिया जाता है कि जी आपका पसंदीदा अफसाना निगार कौन है तो अफसाना में जो है वो एक अगर वो पूछ ले तो फिर आप बता दें जी मेरा फलां अफसाना निगार जो है वो पसंदीदा है क्यों पसंदीदा है गुलाम अब्बास क्यों पसंदीदा है क्योंकि उसने माशरती जो है वो मुशरे की हकीकत निगारी को जो है वो बयान किया हुआ है तो वो कहते हैं जी माशरती हकीकत नगारी को तो मंटो ने भी किया हुआ है लेकिन फिर ये कह दिया जाता है जी कि मंटो का एक मंटो एक अलग स्कूल ऑफ थाट है गुलाम अब्बास का एक अपना स्टाइल है मंटो ज़रा सात जिन्स का भी तड़का लगाते हैं जबकि गुलाम अब्बास का एक ना हमवारियों नाहमवारियों का दोगलापन इस तरह की बातें करके अपने मौक़़ को भी मजबूत करना पड़ता है मौक़ कब मजबूत होता है जब आपने अफसाने पे लिखे जो है वो किसी न किसी कोई किताब का मुताल भी किया हुआ है जैसे कि यहाँ पे मैंने एक किताब लिखी है उर्दू अफसाना एक सदी का किस्सा इसके राइटर जो हैं वो डॉक्टर अनवार अहमद है जी राइटर का नाम है डॉक्टर अनवार अहमद तो इस तरह की कोई ना कोई किताब पढ़ी होनी चाहिए अगर आपने ये ग़ुलाम अब्बास को तैयार किया हुआ है तो यहाँ पे एक जापानी था उसने गुलाम अब्बास पे काम किया उसने छोटी सी एक थीसी लिखा तो उसका नाम है सोयामाने यासर सोयामाने यासर तो ये मुमकिन है किताब आपको इलमी किताब घर से मिल जाए छोटी सी है ग़ुलाम अब्बास के अफसानों पर उसने बेहतरीन जो है वो कह लें कि उनका तज् किया हुआ है फ़िक्री और फनी लिहाज से तो इसके अलावा मैं बात कर रहा था जी कि आपका पसंदीदा अफसाना नगार कौन है और इसके अलावा को दो तीन अफसाना नगार कम अज़ कम तीन अफसाना नगार भी तैयार कर लें गुलाम अब्बास प्रेमचंद मंटो अगर आपके पास वक्त है इसमें चौथाई के अफसाने भी देख लें तो बहरहाल मैं ये आपको कहता हूँ आखिरी बात और सबसे अहम बात कि कभी भी अपना अगर आपने शायरी बताई है तो सिर्फ़ अकेले फैज़ को पढ़ के नहीं चले जाना काजमी पर भी पूछ सकता है हसरत मोहानी पर बात हो सकती है ठीक है जी इकबाल पर बात हो सकती है कहते हैं जी इकबाल और गालिब में जो है वो क्या फ़र्क है इनमें बड़ा शायर कौन है तो फिर आपके पास इन सवालों का जवाब होना चाहिए कि इनमें बड़ा शायर कौन है और क्यों है और आप क्यों मुतािर है कुछ लोग कहते हैं जी इकबाल बड़ा शायर है कुछ कहते हैं जी फैज़ बड़ा शायर तो भाई क्यों दोनों ही अपने बात पर मौक़ उनका दुरुस्त है और क्यों दुरुस्त है आर्गूमेंट आपने देने हैं और आर्गूमेंट आप उस वक्त देंगे जब आपने उन पर कोई किसी अच्छे नक़ाद की लिखी हुई जो है वो किताब पढ़ी होगी तो ये था जी आज का हमारा टॉपिक इंटरव्यू की तैयारी के बुनियादी मराहल क्या हैं हमने इंटरव्यू की तैयारी में शायरी की तरफ जाना है या फ़िक्शन की तरफ़ जाना है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ब्राह करम जो है वो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और चैनल को कर दे सब्सक्राइब अगर आप हमारे अभी तक चैनल पर नए हैं तो ब्राह करम चैनल को माशाला हमारे कोई पंद्रह से व्यूज़ जो हैं वो ज़्यादा हो चुके हैं लेकिन जो अभी सब्सक्राइब है वो चंद लोगों ने तो मेरी आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दें इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़